सो है व्हाट्सअप गाइज, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो आज बहुत इंपॉर्टेंट काम करने जा रहा हूँ, बाइक की सर्विस करने। बिकॉज यार मुझे बहुत दिन से प्रॉब्लम हो रही थी, खिंच नहीं रही थी, मतलब ऐसा लग रहा था कि मैं पीछे से किसी धक्का लगवा रहा हूँ। तो फाइनली देखते हैं कौन सा इंजन ऑयल लेना है। बहुत कुछ सर्च करने के बाद मैंने सोचा कैस्ट्रॉल पावर लेना है। देखते हैं एक बार डलवा के कैसी परफॉर्मेंस है। उसके बाद डिस्पैच भी लेने, जो कुछ है दिखाता हूँ, टाइम वेस्ट नहीं करता, चलते हैं सीधे, मिलता हूँ शॉप पे। तो अभी हम आ गए हैं सोनू भाई की शॉप पे। सामान तो सब कुछ ले आए हैं। देखो ये है एयर फिल्टर, यामाहा का, ये देख लो। उसके बाद कैस्ट्रॉल का इंजन पावर, कैस्ट्रॉल पावर। मैं अल्टीमेट लेने से, लेकिन अल्टीमेट नहीं मिला मुझे, तो मैंने फिर यही ले लिया। देखते हैं एक बार डलवा के कैसी परफॉर्मेंस आती है। 3-in-1 फार्मूला। ओके, उसके बाद डिस्पैच ले लिए और एक स्टीवर का ऑयल फिल्टर है। तो डालते हैं, दिखाता हूँ क्या क्या खोल दिया मैंने, दिखाता हूँ अभी। तो अभी ये वाला नट खोल दिया मैंने, ये खोल दिया है। और सेम उधर से ये वाला खोल दिया, ये एल एंड की से खोलेगा, उधर का खोल दिया है। ये पूरा देखो, ये बाहर आ गया है ये पूरा। तो सोनू भाई आएंगे, अब मुझे खुद नहीं पता कि क्या खुलेगा। ये निकलता है अलग, ये पूरा अलग निकलेगा। फिर इसके बाद एयर फिल्टर डल जाएगा, नीचे ऑयल डल जाएगा। फिर से साइलेंसर कवर टूट गया, तो पीछे का आता है। कहीं कुछ नहीं, बस ये टूटा, पता नहीं कैसे टूट गया, समझ में मुझे भी नहीं आया। और टूटा हुआ पता है यहाँ पे रखा हुआ बहुत देर तक गाड़ी चलती रही, कम से कम 4 से 5 किलोमीटर चली है, गिरा नहीं है। अब फिर से ये नया डलवाना पड़ेगा। ये मैंने अपने हाथ से खोली है पूरी, ये सब अलग हो गया। सब कुछ हटा दिया, बस ये निकालना है। तो अब ये फिल्टर का मतलब पूरी टैंक वगैरह हटा रखा, टैंक ये रखा हुआ है। अपने आप किया है मैंने सब कुछ, थोड़ी सी शिवम ने हेल्प की है। ओहो, इसकी तो लगी पड़ी है। तो अब इसे खोलते हैं, डालते हैं जल्दी से, बिकॉज मैं ऑलरेडी बहुत लेट हूँ। ये लग चुका है, ये लग चुका है। अभी इसके ऊपर ये कवर फिट करते हैं इस पे। चलो ठीक है। तो अभी मैंने ऐसे ही लगा दिया, शिवम ने मुझे बताया कपड़ा तो मार दो अंदर, ठीक है, गंदा हो रहा है ना। कर दिया है, अब इसे लगाते हैं। हो गया, हो गया। ये भी लग चुका। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. तो बस मेरा काम इतना ही था, आगे मैं नहीं जानता इतना सब कुछ, तो बाकी का काम शिवम भाई साहब कर रहे हैं। फिल्टर डाल दिया है, एयर फिल्टर डाल दिया, ऊपर से अब टैंक कस रहे हैं, बिकॉज ऊपर का काम ख़त्म। अच्छे से लगा देना सब कुछ। Through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
सो फाइनली अब डिस्पैच डालते हैं। सो अब पुराने डिस्पैच को निकालते हैं, उसके बाद नए डालते हैं। मैं पूरा टाइम लैप्स में दिखाऊंगा क्योंकि जो चीज़ नॉलेजेबल होगी, जो चीज़ दिखाने लायक होगी वही दिखाऊंगा, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. बहुत मेहनत के बाद डिस्पैच डल चुके हैं। पूरा दिन हो गया मुझे, पूरा दिन आज। अरे हमारे शिवम ने मेरी वजह से खाना भी नहीं खाया अभी। देख रहे हो यार, फालतू का नुकसान मेरे साथ। ये अभी डलवाया था मैंने, कल टूट गया। डलवा लिया था, कल टूट गया। सो हमने अभी एयर फिल्टर डलवा लिया है, डिस्पैच डलवा लिया है। अब है इंजन ऑयल की बारी। सो नीचे खुल रहा है। Skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You. फिल्टर खोल लिया हमने, अब ये निकल आया। So alive, make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. फाइनली सब कुछ कंप्लीट हो गया है। आई मीन सर्विस कंप्लीट हो गई है इसकी। इंजन ऑयल चेंज करा दिया, एयर फिल्टर चेंज करा दिया, एयर और ऑयल फिल्टर चेंज करा दिया, डिस्पैच चेंज करा दिया। ऑलमोस्ट सब कुछ कंप्लीट। और जो कुछ रह गया था पहले करा दिया था, और जो रह जाएगा वो अब करा लेंगे कुछ दिन में।